Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज ओडिशार एही 8 जिलार हेब झड़ वर्षा अधरात्रु बदली पारे पाग जानिबा संपूर्ण अपडेट केउ सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व कभी भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुबा बेल आइकन को बजे तेबे आज आईएमडी पूर्वानुमान करछि जे ओडिशार अति कम 8 जिले वज्रपात सहित झड़ बात्या बा झड़ वर्षा हो पारे तेज आईएमडी पूर्वानुमान अनुजाई आज पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिलार गोटे कि दुईटी स्थान में घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा समेत वज्रपात होबार आशंका रही सेपरी पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिलार गोटे कि दुईटी स्थान में हाल्का मध्यम धरण वर्षा कि कुआपथर घड़घड़ी वर्षा सहित वर्षा होबार संभावना रही एने आज आईएमडी आंचलिक केन्द्र यार पाणीपाग बुलेटिन कही तेज आईएमडी अनुजाई गत 24 घंटा मध्य अभ्यंतर ओडिशार जिला गुड़िकर किसी स्थान में हाल्का मध्यम धरण वर्षा होता बेले उपकूलवर्ती जिला गुड़िकर पाग मुख्यतः सुखला रही विगत 24 घंटा मध्य केउझर नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट सुंदरगढ़ बरगढ़ और कलाहांडी जिलार किसी स्थान में वर्षा हो पारे आईएमडी कही आसंता 2 दिन मध्य ओडिशार जिला गुड़िकर सर्वाधिक तापमात्रा किंवा दिन तापमात्रा कौन बड़ परिवर्तन होना यापर राज्य में सर्वाधिक तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस वृद्धि होबार संभावना अच्छे।